जिसने वॉशिंग मशीन बनाई वो सच में एक जीनियस था। ये भले ही सिंपल दिखती हो लेकिन इसके अंदर कमाल की इंजीनियरिंग है। शुरू में जो टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन आती थी उनके सेंटर में एक रॉड होता था। वो पानी और कपड़ों को जोर जोर से घुमाकर उन्हें साफ करता था। लेकिन इसमें अक्सर कपड़े उलझ जाते थे, खराब भी हो जाते थे और पानी भी बहुत बर्बाद होता था।